असलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तुम देखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। आज जनाब भाई से दो बकरियां लेके आए हैं, बिल्कुल ही मुनासिब कीमत है जनाब, बिल्कुल मुनासिब और बढ़िया चंगिया बकरियां जनाब। 4.5 महीने दे माशाल्लाह गबड़ा बकरियां जनाब, बहुत ही प्यारी। पहले नंबर जनाब चेक करो, काली मक्खी चीनी जनाब, बहुत ही प्यारी बकरी जनाब। त्रै बच्चे देवन वाली नस्ल है माशाल्लाह, त्रै बच्चे देवन वाली। कलर चेक करो, बिल्कुल बरीक और लंबाई चंगी जनाब माशाल्लाह, पेट भी चंगा बना रही है। सिर्फ 15-20 दिन जनाब सूंड लेंदी है। हवाने माशाल्लाह बड़ी चंगी है जनाब, चेक करो मेरा भाई। अगर 3 बच्चे भी देसी दे इंशाल्लाह बच्चे पाल सी अल्लाह तो हुक्म चंगा हवाना और बेहतरीन माशाल्लाह बैक साइड सो। नकोड़ा जनाब बड़ा प्यारा जनाब, जालर चंगी चिट्टी आँखें सो बिल्कुल जनाब चिट्टी, कान भी लंबे तो चौड़े और सुबह भी जनाब माशाल्लाह दुआ तो मुंह पट के भी तसलीना चेक करा देना। 6 दंद इस टाइम जनाब ये चेक करो मेरा भाई। पहले नंबर वाली ये बकरी माशाल्लाह आगे जी, पहले नंबर ते। दूए नंबर वाली खट्टी मक्खी जी ने जनाब, ये भी माशाल्लाह चंगी तकड़ी बकरी है माशाल्लाह, ये भी 4.5 महीने की जनाब क्रास है। कलर खट्टा मक्खी जी ना माशाल्लाह, और ये भी तकरीबन 15-20 दिन जनाब सूंड लेंदी है, सिर्फ 15-20 दिन। कलर की गल की जनाब माशाल्लाह बड़ा प्यारा कलर, बेहतरीन। ये चेक करो मेरा भाई, बेहतरीन लंबाई कलर और बैक साइड भी जनाब चंगा हवाना माशाल्लाह बना रही है। सिर्फ 15 20 दिन जनाब सूंड लै जासे। बाकी चिट्टी आखे जनाब चेक कर सकते हैं मेरा भाई, ये बैग चपटे से जालर जूलर चंगी इंशाल्लाह, बच्चे बड़े प्यारे देसी इंशाल्लाह, थोड़ा देर राजी हो जासे। बाकी मुंह भी लवी दुआ सुआ जनाब, इस टाइम दुआ सुआ सुई नहीं पई है। बाकी कीमत जनाब भाई सिर्फ 55-55 हज़ार दिया बकरियां दे, 55-55 हज़ार दियाँ। नंबर स्क्रीन कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप भी, इससे मेरा भाई रब्ता करके खरीद सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।